हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सम यूजफुल टिप्स बाय जयंती। अगर आपको सर्दी खांसी की प्रॉब्लम अक्सर रहती है या फिर आपकी इम्यूनिटी बहुत लो है, आपको बहुत जल्दी ठंड लग जाती है, ठंड लगने की वजह से आपको बुखार हो जाता है, सर्दी जुकाम हो जाता है, या फिर एक बार खांसी शुरू हो जाती है तो आपकी खांसी बहुत लंबे टाइम तक का रहती है, तो आपकी इन्हीं सारी प्रॉब्लमों को दूर करने के लिए आज मैं आपके लिए एक आयुर्वेदिक नुस्खा लेकर के आई हूँ। और यकीन मानिए, अगर आप इस नुस्खे को 2 से 3 बार अगर आप अपनाते हैं तो आप देखेंगे कि जो आपकी खांसी है, सर्दी जुकाम, सारी प्रॉब्लम जो है वो एकदम दूर हो गई है। यहाँ पे मैंने अमरूद के पत्ते लिए हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान देना है, जो भी आप अमरूद के पत्ते लीजिए, ये बिल्कुल सॉफ्ट और ताजे पत्ते आपको अमरूद के लेने हैं। इस तरीके के बिल्कुल सॉफ्ट आपको पत्ते लेने हैं। ये मैंने यहाँ पे पत्ते ले रखे हैं अमरूद के, और देखते हैं इससे कमाल की होम रेमेडी बनती है, कमाल का नुस्खा बनता है, जिसका अगर आप यूज़ करते हैं तो आपकी जो खांसी है, सर्दी जुकाम बुखार, इसकी जो प्रॉब्लम है वो एकदम दूर हो जाएगी। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और जल्दी से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल सम यूजफुल टिप्स बाय जयंती को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल सम यूजफुल टिप्स बाय जयंती में आपकी डेली लाइफ से रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में वीडियोस लेके आती रहती हूँ। अब आपको क्या करना है कि एक पैन में 1 गिलास पानी गर्म करने के लिए लगा देना है। यहाँ पे मैंने 1 गिलास पानी उबालने के लिए लगा दिया है पैन पे, और इस पानी को तब तक गर्म करना है जब तक का ये पानी अच्छे से उबल न जाए। ये हमारा पानी उबलने लग गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हम अमरूद के पत्तों का काढ़ा बनाने वाले हैं, इसे किस तरीके से बनाना है, पकने के बाद आपको किस तरीके से इसे पीना है, ये मैं आपको बताने वाली हूँ इसी वीडियो में आगे। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और पूरा देखिएगा एंड तक का, तभी आप इस काढ़े का सही तरीके से फ़ायदा उठा पाएंगे। ये हमारा पानी बॉईल हो गया है। अब हम गैस की जो फ्लेम है उसको बिल्कुल लो कर देते हैं। आज मैं आपको अमरूद के पत्तों का काढ़ा बनाना सिखाने वाली हूँ। और हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा देखिएगा लास्ट तक का, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाली हूँ कि इस काढ़े को आप किस तरीके से पिएंगे, जिससे आपके जो खांसी सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम है वो एकदम दूर हो जाएगी। और अगर आप इसे मेरे बताए तरीके से पिएंगे तभी आपको इसका पूरा फ़ायदा मिल पाएगा। अब हम इसमें अमरूद के पत्ते डाल रहे हैं। यहाँ पे मैंने इसमें 6 अमरूद के पत्ते डाल रखे। ये पत्ते बिल्कुल सॉफ्ट है फ्रेंड्स। जब भी आप अमरूद के पत्तों का काढ़ा बनाएं, तब आप उससे पहले काढ़ा बनाने से पहले पत्तों को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि जो इसकी इम्प्योरिटीज़ होंगी वो बाहर निकल जाएंगी। अमरूद के पत्तों में बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं भी है, तभी भी आप सुबह खाली पेट अमरूद के पत्तों का काढ़ा रोज़ पीते हैं, तो आप देखेंगे कि जो आपकी स्किन है वो ग्लो करने लगी है, जो स्किन में पिंपल्स वगैरह हैं वो भी एकदम ठीक हो गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पानी में है अमरूद के पत्तों का कलर आने लग गया है। अब आपको इसको चलाते हुए पकाना है, और इसे तब तक का पकाना है कि जब तक का ये जो अमरूद के पत्तों का कलर जो है वो चेंज ना हो जाए। इसे बिल्कुल लो फ्लेम में आपको पकाना है, और बीच बीच में इस तरीके से चला लेना है। ऐसा करने से जो पत्ते हैं वो अच्छे से पानी में डिप हो जाएंगे, जो पूरे न्यूट्रिएंट्स हैं वो पानी में अच्छे से घुल जाएंगे।
यहाँ पे आपको अमरूद के पत्तों के जो काढ़ा बनाते समय बिल्कुल लो फ्लेम में पकाना है। इसमें करीबन 10 मिनट का टाइम लग जाता है फ्रेंड्स, तो आपको बिल्कुल जल्दीबाजी नहीं करनी है। आपको इस पूरा टाइम लेकर के आराम से पकने देना है। जब आप इसे आराम से पकने देंगे तभी आपको इसका पूरा बेनिफिट मिल पाएगा। अब जब ये पक जाए तो आपको इसको तुरंत नहीं पीना है। इसको पीने का एक अलग तरीका है जो मैं आपको आगे बताने वाली हूँ कि किस तरीके से आपको इसे पीना है। आप अगर उसी तरीके से अगर आप इसे पीते हैं तो आपको जो इसका बेनिफिट है वो 100% मिलेगा। लेकिन अगर आप इसे ऐसे ही डायरेक्ट छान के पी लेंगे तो इसका जो बेनिफिट है वो थोड़ा कम हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारे पत्ते हैं वो बॉईल हो रहे हैं और उनका जो रस है, अमरूद के पत्तों का रस, वो पानी में मिलता जा रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। आपके लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलती है कि मैं इस तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आपके लिए लेकर के आती रहूं फ्रेंड्स। और हाँ फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपके एक शेयर से आप किसी एक बंदे की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो आप जो पानी का जो कलर है वो बहुत ज़्यादा ग्रीन हो चुका है, लेकिन अभी भी हमारे पत्तों में काफ़ी कलर है। पत्तों का जो कलर है वो फेड नहीं पड़ा है, इसलिए हम थोड़ी देर और इसे पकाने वाले हैं, जिससे जो हमको जो काढ़ा का जो बेनिफिट है वो पूरी तरीके से मिल जाए और जो इसके पत्तों का जो तत्व हैं, जो इसमें पोषक तत्व हैं, वो हमें पूरी तरीके से मिल जाए। यहाँ पे मैं इसे कुछ इस तरीके से हिलाते हुए पका रही हूँ और आप देख सकते हैं जो आधे से ज़्यादा हमारा जो काढ़ा है, जो पानी है, वो इवेपोरेट हो गया है और जो पानी का कलर जो है जिसमें हम काढ़ा बना रहे हैं वो बहुत ज़्यादा ग्रीन कलर हो गया है और जो हमारे पत्तियों का कलर है वो भी धीरे धीरे कम हो रहा है। हम इसे थोड़ी देर और पका लेते हैं। अब जो हमारा ये काढ़ा है ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसके बाद हम इस काढ़े को छान लेंगे। यहाँ पे हम काढ़े को छान लेते हैं। जब मैं काढ़ा बना रही थी तो मैंने इस ग्लास से 1 ग्लास पानी लिया था। अब आप देख सकते हैं जो इसी ग्लास से हमारे पास करीबन आधा ग्लास पानी बचा है। अब हमको इसमें मिलाना है शहद। यहाँ पे आप शहद अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिला लीजिए। अगर आपको ज़्यादा मीठा लेना है तो आप ज़्यादा शहद डाल सकते हैं, कम मीठा लेना है तो इससे कम शहद डाल सकते हैं। खाने के बाद आपको इसको ऐसे ही नहीं पीना है, आपको इसको ढक करके रख लेना है जब तक ये आपके पीने लायक ना हो जाए, थोड़ा ठंडा ना हो जाए। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब आपको इसे पी लेना है। आई होप आपको ये होम रेमेडी पसंद आई होगी और इस होम रेमेडी का फ़ायदा उठा करके आप अपनी खांसी, सर्दी, जुकाम की समस्या को दूर कर पाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अभी कर लीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।